नमस्कार देवी और सज्जनों, आप सभी को हमारी ओर से सह परिवार सहित शिक्षक दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भारतवर्ष में यही नहीं, संपूर्ण विश्व में जो है वो शिक्षा एवं शिक्षकों का बहुत बड़ा योगदान होता है। हम भी देखिए कुछ 30-35 सालों से जो है वो चलचित्र के इस क्षेत्र में काम कर चुके हैं। कई लोगों के शिक्षक रह चुके हैं। कई लोग जो है ये छोटे मोटे एक्टर जो है हमसे सीखते हैं। हाँ, और उन्होंने इस शिक्षक दिवस यानी टीचर्स डे में हमें बहुत अच्छा भेंट यानी उपहार जो है वो प्रदान किया है। हाँ, ये देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि हाँ, एक मिनट भाई साहब, चलिए शुरू करते हैं ये अद्भुत और ये हमारा जो है स्टाइल पकड़ लिया है। क्षमा कीजिएगा देवी सज्जनों, कल ही केबीसी के सेट से आए हैं, तो ये एक ऐसा उपहार, एक ऐसा बहुमूल्य, अतुलनीय, अद्भुत, अपरिचित ये भेंट पेन सेट। जैसा कि आप जानते हैं देवी सज्जनों के हम जो है तरह तरह के जो है वो उत्पादनों की बिक्री करते हैं, यानी अच्छा समझ में नहीं आए तो सरल भाषा में प्रोडक्ट्स का एडवर्टाइज करते हैं। उनमें से एक रेनॉल्ड्स, नहीं हमारा तो पार्कर का पेन है, लेकिन रेनॉल्ड्स जो है हमें भेंट हुआ है। इसको खोलते हैं। अरे दीवानो मुझे पहचानो। धन्यवाद। जिन्होंने लिखा है उनको पता है कि हम एक कवि और एक साहित्यकार के पुत्र हैं। रेनॉल्ड्स ओरिजिनल और बहुत अच्छा बहुमूल्य एक इमोशनल सा गिफ्ट है। और अच्छा, ये हमने एक्साइटमेंट में पहले ही निकाल दिया था। दिस इज द वर्ल्ड ऑफ टाइटन। The world of Titan. From the world of Titan, there's a hidden treasure. ये देखिए, from students with love. घड़ी इसलिए समय की बहुत मूल्य है, इसलिए हम इतने डिसिप्लिन्ड है कि हमारे स्टूडेंट जानते हैं कि हम अमिताभ बच्चन जो है वो सेट पर हमेशा पहले कदम रखता है, एकदम डिसिप्लिन्ड, और ये हमें डिसिप्लिन्ड बनाती है। ये घड़ी हमेशा साथ में पहने, इसको तो राइट में पहनेंगे तभी हम हाय हाय कर सकेंगे। मैं यही कहना चाहूँगा देवी सज्जनों, आखिर में जाते जाते इन सभी स्टूडेंट्स को मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ और आशा करता हूँ आप सबका भी ये दिन, ये दिवस जो है बहुत ही अच्छा बीता होगा।